Yes. So we were revising the MCQs of chapter first. So let us continue with that. So I think last was in P by Q form of a rational number, value of Q should not be equal to zero, right? Next question. Today's first question. Real number consists of बाद में लगाऊंगी ऑप्शंस. सेकंड, विच ऑफ द फॉलोइंग बिकॉज बच्चे मुझे इतना पता है कि 9th, 10th के होते हैं, सिर्फ 7th, 8th के बच्चे का नाम लिखा होता है. आई नो ईच एंड एवरीथिंग व्हाट यू पीपल आर डूइंग. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन irrational number. Which of the following is not an irrational number? Let me check randomly. Next. To locate root n on number line. To locate root n on number line, firstly, we have to locate which of the following can be represented on number line. Which of the following can be represented on number line? Just a minute, wait. Yes, Chabji. Ma'am, what is not clear? ज्यादा ही आप सो के बोल रहे हो. बोर्ड इज नॉट क्लियर. बोर्ड इज ओके. नवनूर इज टेलिंग मी. इवन जिया जान वी आर टेलिंग. सो दीज आर द 4 एमसीक्यूज. लेट अस डू देयर सॉल्यूशन पार्ट बाय पार्ट. फर्स्ट का आई एम गोइंग टू राइट. रियल नंबर कंसिस्ट ऑफ रैशनल नंबर्स ओनली, इरेशनल नंबर्स only, both rational and irrational, only integers. If you are talking about the set of real numbers, it is having only rational number, only irrational, both rational, irrational, only integers. हाँ जी गौरव, आप बताओ. बोथ रैशनल एंड इरेशनल. सो रियल नंबर इट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ रैशनल एंड इरेशनल. स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर व्हेन वी डिड द डेफिनेशन, वी डिड इट दैट रियल नंबर इट कंसिस्ट ऑफ बोथ रैशनल एज वेल एज इरेशनल. नेक्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग is not an irrational number. Let us do with the help of option. Which of the following is not an irrational number? Root 2, B option is root 3, C option is root 7, and D option is root 256. Read the last bench. Which of the following is not an irrational, hands down please. Not an irrational number. रूट थ्री है, थ्री तो है ही नहीं. दिस इज नॉट एन इरेशनल नंबर. हर्षिता, विच इज नॉट एन इरेशनल. रूट क्या बोल रहे हो आप?
रूट 256 बिकॉज एकदम से देखें तो सारे नंबर्स अंडर द रूट है, बैठ जाइए बेटे, बट अंडर द रूट वही नंबर इरेशनल होते हैं इफ अंडर द रूट द नंबर इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. 2 इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर, दिस इज इरेशनल. 3 इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर, इरेशनल. 7 इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर, इरेशनल. बट वेन वी आर गेटिंग ए परफेक्ट स्क्वायर अंडर द रूट एज हियर इट इज 256, दैट इज नॉट एन इरेशनल नंबर. This is not an irrational number, right? चलिए, let us start with the third question with the MC with the options. To locate root n on the number line, firstly we will locate root n minus 5, root n minus 2, root n minus 3, root n minus 1. Anshia. To locate root n on number line, firstly we locate which out of this? Root n plus 2 का कोई option ही नहीं है. N minus 2? 1. बिल्कुल ठीक. देखो जरा. You locate root 5 on number line. ठीक है? You split it 4 plus 1. That means firstly you locate 4. पहले 4 locate किया. 5 में से 1 कम हुआ, right? If you locate root 7 on number line, let me say 3, root 3 on number line, then you split it into two parts, 2 plus 1, that means firstly you locate what? 2. When you are locating 5, you locate 4 first. When you are locating 3, you locate 2 first. So when you will locate n, root n, what you will locate first? Root n minus 1. So this is the MCQ. Next. Question number 4. Fourth question. Yes, question number 4. Which of the following can be represented on number line? So I'm writing the options. A. Rational number, B, irrational numbers, C, integers, D, all above. Lavanya, all above, because we learned how to represent rational number 2 by 3 on number line. We learned how to represent irrational number on the number line, right? We learned how to represent integers on number line, and therefore the answer is all of the above. ये सारे के सारे जो हैं वो number line पे represent हो सकते हैं. ठीक है? Let us start with the next MCQs. MCQ number 5. Yes. Next, fifth question. Pi is dash kind of number. Pi. Question number 6. Which of the following is terminating decimal expansion? Which of the following is non-terminating decimal expansion? And Janvi, just keep an eye. I don't want any unwanted material or any unwanted person in my class. Right now, मुझे बता देना उसी time पे. ठीक है? कुछ लोगों को ज़्यादा maths पढ़ने का शौक चढ़ा हुआ है. Question number 8. अपनी class कभी लगाई ना हो. Yes.
Which of the following is non-terminating, non-repeating, non-terminating, non-repeating? Which of the following is non-terminating, non-repeating? So before doing these MCQs, let us recall the concept about the decimal representation of the rational numbers we did. So irrational numbers, we know that irrational numbers and rational numbers, they are having their decimal expansion. If we are talking about rational numbers, its decimal expansion is either terminating or non-terminating repeating. If you remember, we did it while we have done the concept of the chapter, either terminating or non-terminating repeating. This was this is a decimal expansion of rational number, as we have discussed. What about irrational number? Non-terminating, non-repeating. Non-repeating or recurring word bhi jo hai wo use ho sakta. Right, so accordingly you will give the answer as there it will be written in the question. So based on these two definitions, let us do these MCQs. So I'm going to discuss the first one with the options, that pi is a dash kind of number. It is an integer. Irrational ki hamesha ek type hi hoti hai, non-terminating, non-repeating. Theek hai? Integer. Rational number, whole number, मैं पढ़ाई जा रही हूँ, आप इधर देख लो, आप मत सुनो उसकी बातें. जस्ट करण, आई डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम यू, प्लीज. चलो आप चुप रहो. इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर. पाई इज अ रैशनल नंबर. हाँ जी, आप क्या कह रहे थे धैर्य? हाँ हाँ, ऑलवेज नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, दिस इज ऑफ इरैशनल नंबर. सो इफ वी आर टॉकिंग अबाउट पाई, पाई इज इंटीजर, रैशनल नंबर, होल नंबर और इरैशनल नंबर. हाँ जी प्रभजोत, पाई इज एन इरैशनल नंबर. आई एक्सप्लेन, though the pi can be written in the form of 22/7, it seems to be that it is a rational number, but 22/7 is only the approximate value of pi. Exact value of pi's decimal expansion, it gives us non terminating, non repeating. That's why pi is considered what kind of number? Irrational number. Is it okay? Next MCQ. Which of the following is terminating decimal expansion? Terminating decimal expansion. आपको पता है हमने एक मेथड किया था जिसकी हेल्प से हम बड़ी आसानी से बता देते थे कि रैशनल नंबर की, जो हमने दो तरह की डेसिमल एक्सपेंशन की है, वन इज टर्मिनेटिंग, अनदर इज नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. नॉन टर्मिनेटिंग, ये जो हमने दो तरह की डेसिमल एक्सपेंशन रैशनल नंबर की थी, बिना हम डिवाइड किए वेरी इजिली वी कैन टेल, बिना डिवाइड किए वेरी इजिली वी कैन टेल दैट कि ये डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग कब होती है, नॉन टर्मिनेटिंग कब होती है. यू नो वी डिड वन, यू कैन से क्राइटेरिया, वन ट्रिक, दैट इफ द डिनोमिनेटर इज कंसिस्टिंग ऑफ प्राइम फैक्टर्स अदर देन 2 and 5, देन दैट इज गोइंग टू बी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. बट इफ द डिनोमिनेटर इज कंसिस्टिंग ओनली 2 and 5, देन इट विल बी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. ठीक है, पेपर में वहां पे डिवाइड करने नहीं बैठ जाना, हमारे पास इतना टाइम नहीं होना. 40 MCQs, आई थिंक 90 मिनट्स में करने हमें, राइट? सो
some tricks you have to use. So see, this is 2 by 11. Denominator factor is other than 2 and 5. So ye to non-terminating repeating hogi. This is 10 by 3. And again, denominator factor is other than 2 and 5. Ye bhi non-terminating repeating hui. This is 5 by 7. Denominator factor is other than 2 and 5. This is again non-terminating repeating. So if I am talking about this 36 by 100, you see only 5 and 2 are occurring in the prime factorization of denominator. And if only 5 and 2 are occurring in the prime factorization of denominator, that is going to be terminating decimal expansion. So which of the following is terminating? D1 is the terminating. Rest are non-terminating repeatings. Is it okay? Keshav, ye jo main karwa rahi na MCQs, please side by side likho apni copy. Jab aapne paper ke liye revision karne jana hai, to aap itni badi book khol ke nahi dekhoge. Just take your copy and see ki kya kya humne ma'am ne hame MCQs kaun se karwaye hue hain. Board paper aana bhi board se hai. Theek hai, school mein nahi paper frame hona. To kuch bhi aa sakta hai. है ही नहीं कोई सिंसियरिटी कि हम क्लास में बैठे हम नोट कर लें साथ साथ. नेक्स्ट अब हम मैं फिर से 4 एमसीक्यूज लिखूंगी. आप साथ साथ नोट करो. विच ऑफ द फॉलोइंग ओहो अच्छा मैंने रब कर दिया चलो दोबारा लिख देती हूँ. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉन टर्मिनेटिंग non-repeating. Which of the following is non-terminating non-repeating? First is which of the following is non-terminating repeating? Let me write the options. You will tell me the answer based on the explanation of the concept jo maine abhi abhi aapko bataya. Non-terminating repeating. Okay. See, non-terminating repeating means denominator's factor should consist of the factor other than बोलो 2 and 5 को छोड़ के ये इसमें आ रहा है भी 5 डिनोमिनेटर ये क्या कर जाएगी टर्मिनेट दिस विल टर्मिनेट इटसेल्फ बची है दोनों इसके डिनोमिनेटर में फैक्टर है अदर देन 2 and 5 तो ये कैसी होगी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग अगेन इसके डिनोमिनेटर में जो फैक्टर बनेंगे वो भी अदर देन 2 and 5 ये तो कट ही हो रहा है हाँ ये भी जो है यहाँ पे एक मिनट जो ऑप्शन चेंज फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगी नल लिखो ये कटिंग ही हो रही है देखो ऐसी कंफ्यूजन होंगी वहां पे भी और जब भी एक चीज और याद रखो फिर जब भी हमें 2 and 5 वाला क्राइटेरिया लगाना है ना पहले कटिंग करोगे फिर लगाओगे दिस क्राइटेरिया वी विल अप्लाई ओनली व्हेन द रेशनल नंबर इज इन द स्टैंडर्ड फॉर्म पहले इसको कटिंग करके देखो कटिंग करने के बाद अगर पूरा ही कट हो जाएगा फिर तो उसने टर्मिनेट ही कर गया फिर भी अगर नहीं कट हो रहा फिर आप उस पे 2 and 5 का रूल लगाओगे इज इट ओके सो दिस क्राइटेरिया वी विल अप्लाई ओनली व्हेन द रेशनल नंबर इन द स्टैंडर्ड फॉर्म ठीक तो ये हो गई टर्मिनेटिंग नीचे 5 है ना ये तो सीधा ही कट गया टर्मिनेटिंग ये नन हो गया तो ए इज हैविंग द फैक्टर अदर देन 2 and 5 दैट इज 7 दिस इज नॉन टर्मिनेटिंग क्या repeating ठीक है next which of the following is non terminating non repeating
non terminating, non repeating. 2 by 5, 5 by 6, 2 by 7. सबसे पहले देखो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग किसकी वैसे होती, किसकी डेसिमल एक्सटेंशन? इरेशनल की. रैशनल की तो कभी हो ही नहीं सकती, तो इसमें से आप इरेशनल ढूंढ लो कौन सा है. रूट टू. तो विच ऑप्शन इज करेक्ट? डी ऑप्शन इज करेक्ट, दैट दिस इज हैविंग नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन. नेक्स्ट कर लो नोट केशव बेटे, साथ साथ नोट किया कर, इतना टाइम नहीं है हमारे पास. हाँ जी कौन सा मेथड यूज करते हैं? सेमी सर्कल वाला. वो तो रूट एन है ही नहीं, वो तो 9.3. मुझे लिखना चाहिए था एन इज होल नंबर. रूट कितना? 53. हाँ मैं सोच के बताती हूँ, जस्ट अ मिनट. आपका डाउट ठीक है, उसकी बातें सुन के सोया है अंशिया की, फिर वो अपना डाउट पूछ रही है. नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स इन द रिपीटिंग ब्लॉक ऑफ डिजिट्स, मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स इन द ब्लीकिंग रिपीटिंग ब्लॉक ऑफ द डिजिट्स इन द डेसिमल एक्सपेंशन ऑफ 1 by 17 R. Next, which of the following is irrational number? Let us discuss with the help of the options. First, 18, 19, 16, 15. Anyone? Repeating block में कितने digits होंगे? हाँ जी अंशिया, 16. We did it. कि जब भी हमारे पास, ये देखो पहली बात, this is 1 by 17. 17 के जो हैं वो prime factors बनेंगे नहीं. It itself is a prime number. तो इसको हम तोड़ तो सकते ही नहीं है, तो इसका मतलब 2 and 5 वाली बात तो खत्म हो गई. इसका मतलब इसकी एक्सपेंशन होगी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में कुछ डिजिट्स अंडर द ब्लॉक रिपीट करते हैं, जिसको हम अंडर द बार लिखते हैं. हाउ मेनी डिजिट्स विल रिपीट? जितना भी यहाँ पे डिनोमिनेटर होगा उससे एक कम. अगर डिनोमिनेटर 17 है तो डिजिट्स रिपीटेड कितने होंगे ब्लॉक के अंडर? 16. If the denominator is 18, the answer will be 17. If the number is 19, the answer will be 18 and accordingly. Okay? So 16 digits will be repeated under the block when we are getting the decimal expansion of 1 by 17. जब भी हमारे पास कोई नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन हमने निकालनी होती है, नीचे टू डिजिट नंबर है, हम वन के साथ उसको डिवाइड कर रहे हैं. आप कोई भी नंबर ले लो तो उसका जो रिपीटिंग ब्लॉक का मैक्सिमम डिजिट, मैं मैक्सिमम कह रही हूँ, मैक्सिमम डिजिट जो है वो कितने हो सकते हैं? 16 हो सकते हैं. यानी कि इसका आंसर 0.512379, ज्यादा से ज्यादा 16 नंबर्स. इससे कम हो सकते हैं पर 16 से ज्यादा इंक्रीज नहीं कर सकते रिपीटिंग ब्लॉक में. ठीक है, अब कोई भी कॉन्स्टेंट की बात हो रही है, वेरिएबल तो रहे भाई.
नहीं किसी में भी देख लो आप, किसी में भी देख लो, मैक्सिमम डिजिट जो है वो डिनोमिनेटर से एक कम होगा। 19 का तो मैक्सिमम डिजिट 18 होगा अगर यहाँ पे 1 माइनस करते, इज इट ओके। चलिए ये क्वेश्चन है, देखो ऐसे एमसीक्यू आने आपको, क्वेश्चंस विल बी टर्न्ड इनटू एमसीक्यू फॉर्म एंड द डिफिकल्टी लेवल विल राइज व्हेन इट इज द मैटर ऑफ ज्योमेट्री, लाइंस एंड एंगल्स, ट्रायंगल्स। क्वेश्चन दिया होना सीधा नीचे चार ऑप्शन लिखे होने, इस पर टिक करो। कई बच्चों को तो ज्योमेट्री के क्वेश्चन के जो है वो टू प्रूफ के प्रूफ वगैरह सब याद होते हैं, थ्योरम्स वगैरह वो सीधा टिक करते हैं, कुछ बच्चे भी प्रूफ कर करके देखते हैं। देखो आप कौन सी कैटेगरी में आना चाहते हो। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इरेशनल नंबर, लेट मी गिव यू द ऑप्शंस। ए 1.001001001 4001 and so on का साइन। सेकेंड बी ऑप्शन √23, सी ऑप्शन 0.3796, डी ऑप्शन बोथ ए एंड बी, बोथ ए एंड बी, बिकॉज दिस इज हैविंग विच काइंड ऑफ एक्सटेंशन, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, इरेशनल हो गया। दिस इज इटसेल्फ इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर अंडर द रूट, दिस बिकम्स इरेशनल, दिस स्टॉप समवेयर, इट इज टर्मिनेटिंग, बीइंग टर्मिनेटिंग इट विल बी क्या, रैशनल। तो बचे कौन, ये दोनों, ये कौन से हो गए, इरेशनल नंबर्स। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, पी बाय क्यू फॉर्म ऑफ 0.239 इज, मैं सीधा लिखने लगी इसके ऑप्शंस क्योंकि मुझे करवाना पड़ेगा, 239 491 239 998 239 999 239 997। सो हमने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारा चैप्टर का आया कि हाउ टू एक्सप्रेस अ नंबर इन द पी बाय क्यू फॉर्म। अब मैं एक चीज आपको हिंट, एक ट्रिक बता देती हूँ, अगर हमारा नंबर ऐसा हो जिसमें जीरो के बाद सारे डिजिट्स अंडर द बार हो, तो उसकी जो पी बाय क्यू फॉर्म होती है जितने डिजिट बार में है ना उतने नीचे नाइन लग जाएंगे, दिस विल बी द आंसर। सीधा याद रखो, कई बार हम ऐसा क्वेश्चन इजी आ जाए तो हम फ्रिक्शन ऑफ सेकंड में करके वो गए, ठीक है। जैसे अगर क्वेश्चन हो 0.53 बार, व्हाट विल बी इट्स पी बाय क्यू फॉर्म, 53/99 दो डिजिट, ये सिर्फ उसी केस में होगा अगर 0. something होगा और दैट इज टू अंडर द बार, नहीं फिर नहीं होगा, सारे डिजिट्स के ऊपर बार होना चाहिए तब ये रूल लगेगा, पॉइंट से पहले जीरो होना चाहिए, तब हम ये वाला रूल लगा के फटाफट नीचे जितने बार के अंदर डिजिट है उतने नाइन लगाए, अपना ऑप्शन उठाया, चल मेरे भाई अगले क्वेश्चन पे, क्या आंसर आएगा, 239/999। एक बार कर भी लेते हैं, एक बार वो भी हम जा रहे हैं उस क्वेश्चन पे भी जा रहे हैं। तो इसको करने का मेथड क्या होता था, हम इसको एक्स सेलेक्ट कर लेते थे, फिर ब्लॉक के अंदर जितने डिजिट हैं ब्लॉक बार हटता था उसको रिपीट करते थे। मैंने लिखा, मैंने आपको बोला था जितने भी डिजिट्स होंगे उनको कम से कम तीन बार, तीन पेयर ट्रिपलेट में लिखो, एक बार, दो बार, तीन बार, आखिर कितनी बार, सिर्फ तीन बार। सो उनका साइन, अब वैसे ये चीजें मैटर ही नहीं करती क्योंकि किसी ने पेपर में आपका सॉल्व किया हुआ देखना ही नहीं है, खत्म हो गया सब, ये लगाना ये नहीं लगाना, सिर्फ 1, 2, 3 एमसीक्यू ऑप्शन, ठीक है ना। चलिए सो यहाँ पे थ्री डिजिट रिपीट कर रहे हैं तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 1000 के साथ, 1000x 239. डेसिमल तीन प्लेसेस शिफ्ट हो गया, ठीक है, यहाँ आ गया और पीछे चलाकी से उतने ही नंबर लिख दो जितने ऊपर वाली इक्वेशन में थे, दो इक्वेशन आई, सब्ट्रैक्ट करोगे यू विल गेट 999x इज इक्वल टू 239 एंड x इज इक्वल टू 239/9। सीधा याद रखो, इफ देर इज जीरो
After decimal, all the digits are under the bar. जितने digit bar के अंदर हैं, उतने नीचे nine लगा के you will get the right option. This is 239/999. Next. अब देखो ये जो question कभी हमें दो-दो तीन-तीन number में आते थे, अब MCQ में एक number का रह गया. क्या करें? जी धीरे-धीरे पैसे की भी value घटती जा रही है और questions की भी घटती जा रही है. ठीक है ना. नेक्स्ट क्वेश्चन. पी बाई क्यू फॉर्म ऑफ और मॉरल वैल्यूज तो वैसे ही कम होती जा रही है. 9C क्यों है ना. 23.12 बार जिनमें हो रही है वो बड़ी ग्रेटफुली कह रहे हैं यस. थ्री टाइम्स आई हैव सीन यू बोथ. यू पीपल आर ट्राई टू इंटरेक्ट विद ईच अदर. थ्री टाइम्स आई एम निग्लेक्टिंग यू. We'll continue tomorrow. हाँ सिर्फ टोक्यो.